بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ आज शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस की 533 विशेष नवंबर 2013 मुहर्रम 1435 हिजरी बाद नमाज असर रही है। हाफिज मोहम्मद वसीम नदवी साहब जिनसे आप बखूबी वाकिफ हैं और वो अपने उन्वान से किस कदर इंसाफ करते हैं उसका भी आपको अंदाजा है। ये उन्वान उन्हीं का दिया हुआ है, अहले बैत और चंद गलत फहमियां। मुझे कभी तवक्को है कि वो हमेशा की तरह आज भी हमें इस्तेफादे के लिए काफी मवाद इस उन्वान से पेश करेंगे। आपसे कि 27 नवंबर को एनएफ के दिन बाद नमाज असर इसी मुकाम पर जमान मकान कलाम अकबाल की रोशनी में, ये अमेरिका से 6 महीने के बाद आए हैं डॉक्टर एमएम तकी खान साहब मुखातिब कर रहे हैं। ये महफिल अकबाल शिनासी की 735वीं नशिस्त है, इसमें जरूर शिरकत फरमाइए और अपने इस्तेफादे के लिए खुसूसन नौजवानों को लेते आइए। मैं आज के हमारे मुख्तरी साहब से गुजारिश करूंगा कि वह चाय नशीन पर तशरीफ लाएं और ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت
وأطهركم تطهيرا. وقال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. صدق الله العظيم. ہم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، اہل بیت اور چند غلط فہمیاں، یہ آج کی نشست کا عنوان ہے. عنوان مقرر کو ہی دینے کا پابند بنایا جاتا ہے، تو میں نے ہی یہ عنوان آج کی نشست کے لیے منتخب کیا، اور اس عنوان کے پس منظر میں قرآن کی تین آیتوں کے چند ٹکڑوں کو میں نے پڑھا ہے، تلاوت کیا ہے. یہ تینوں آیتیں 21 اور 22 میں پارے کے سورہ احزاب کی ہیں. محترم بزرگوں اور دوستو، پہلی آیت جو پڑھی گئی اس میں اللہ کا ارشاد ہے: النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. النبی اولا بالمؤمنین، نبی مومنوں سے ان کی جانوں سے زیادہ قریب اور تعلق رکھنے والے ہیں. وہ امہاتہم، اور نبی کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں، مسلمانوں کی مائیں ہیں. آپ کی آیت نمبر 6 اور اس کے دو ٹکڑے ہیں. آیت بڑی اور لمبی آیت ہے، اس کے ابتدائی دو ٹکڑے ہیں. پہلے ٹکڑے میں اللہ فرما رہے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. یہ پہلا ٹکڑا ہے، پہلا جملہ ہے کہ نبی مومنوں سے ان کی جانوں سے زیادہ تعلق رکھتے ہیں، ان کی جانوں سے زیادہ قریب ہیں. وازواجہ دوسرا ٹکڑا ہے، امہاتہم. وازواجہ امہاتہم، نبی کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں. اس آیت کی مزید اگر تشریح اور مزید وضاحت، ویسے آیت بالکل واضح ہے، صاف ہے، لیکن دوسری احادیث سے، روایتوں سے بھی اس قرآن کی آیت کی وضاحت ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر فرمایا کہ میں تمہارے لیے بمنزل والد، میں تمہارے لیے بمنزل والد کے ہوں. رہا ہے کہ نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. واضح ہو گیا کہ حضور ہمارے لیے والد ہے، روحانی طور پر، تعظیمی طور پر، جس اینگل سے، جس پہلو سے اگر آپ دیکھیں گے تو نبی ہمارے لیے ہمارے والد کی طرح ہے. اور صاف طور سے قرآن نے کہہ دیا کہ نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، تو ظاہر ہے کہ نبی کی جو بیویاں ہیں، بیویوں کے بارے میں کہا گیا کہ وہ تمہاری مائیں ہیں، تو جو بیویوں کے جو شوہر ہیں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے والد ہیں. نبی کی ساری بیویوں کے بارے میں قرآن نے واضح طور سے کہا کہ وہ تمہاری مائیں ہیں، اور صرف کہا ہی نہیں بلکہ امت کا یہ عقیدہ ہے، یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ
कि हुजूर के दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद, क्योंकि कुरान में कहा गया था कि नबी की बीवियां सारी माएं हैं और सारी उम्मत क्या है, नबी के लिए, नबी की बीवियों के लिए औलाद जैसी है, बेटों बेटियों जैसी है। तो बेटा भला अपनी मां से निकाह कर सकता है? नहीं कर सकता। इसीलिए फैसला है उम्मत का कि जब कुरान ने कह दिया कि नबी की बीवियां नबी उम्मत की माएं हैं, तो उम्मत का कोई फर्द हुजूर से के दुनिया से चले जाने के बाद हुजूर की किसी बीवी से निकाह नहीं कर सकता। अब यहां पर अहले बैत से मुताल्लिक शुऊर बढ़ना क्यों बढ़ा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मेरे बाद बहुत से इख्तिलाफात देखोगे, बहुत से झगड़े देखोगे। मैं तुम्हारे अंदर दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं। एक जगह पे फरमाया आपने, कुरान छोड़ रहा हूं और मेरी सुन्नत को छोड़ रहा हूं। एक और जगह सही हदीस में आपने फरमाया, मैं कुरान हूं को मैंने छोड़ा है, कि तुम कुरान को मेरे बैत को पकड़ लो। ये क्यों कहा? एक जगह तो आपने फरमाया कि कुरान को पकड़ो और मेरी सुन्नत को पकड़ो, कुरान को पकड़ो और मेरे को पकड़ो। सुन्नत और अहले बैत, सुन्नत और अहले बैत, सुन्नत इरशादे रसूल का नाम है। उस इरशादे रसूल का नाम है जिस इरशाद को उम्मत को अपनाना है। देखिए हुजूर के इरशादात बहुत हैं, थोड़ा सा फर्क उम्मत के लिए, हर अमल उम्मत के लिए नमूना नहीं होता। वो अमल जो के हुजूर के साथ खास है वो उम्मत के लिए नमूना नहीं है। जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर एक सहाबी रसूल से कहा कि होना तो दो ही गवाह है, दो ही गवाहों पर फैसला होगा, लेकिन आज की हद तक इस वाक्य के तनाजुर में मैं तुम्हें, उसी एक सहाबी को आपने कहा कि मैं तुमको दो गवाहों के दर्जे में मानता हूं। अब कोई आदमी हुजूर के इस इरशाद को, इस फैसले को नमूना नहीं बना सकता। क़यामत तक जब भी फैसला होगा तो दो गवाहों की बुनियाद पर होगा। हुजूर ने उस जमाने में एक पर फैसला दिया था, मैं भी एक पर फैसला दूंगा, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि वो इरशाद रसूल हुजूर के साथ खास था, वो अमल रसूल हुजूर के साथ खास। इसी तरह से हुजूर ने चार से जायद निकाह फरमाए, ये अमल हुजूर का हुजूर के साथ खास है, उम्मत के लिए क्या है, नमूना नहीं है। हुजूर के वो इरशादात जिसको सहाबा ने कबूल किया, अपनाया और अपनी जिंदगी में उसे लाया, उसको कहते हैं सुन्नत। सुन्नत और हदीस में है कि हदीस वो है, हदीस ये भी हो सकती है कि जिसको सहाबा ने अपनाया और नहीं अपनाया, दोनों को हदीस बोल सकते हैं। लेकिन सुन्नत उसी को बोला जाएगा जिसको सहाबा ने अपनाया। और कुरान ने जगह जगह कहा कि भाई तुम सहाबा की, तुम्हारे लिए क्या है, हिदायत का नमूना है। और सहाबा ने जिस चीज को इख्तियार किया वो सुन्नत है, हुजूर के इरशादात रसूल, हुजूर के इरशादात में से जिस चीज को, जिस इरशाद को सहाबा ने अपनी जिंदगी में लाया वो सुन्नत है। तो अब हुजूर ने फरमाया कि मेरे बाद तुम्हारे दरमियान काम छोड़ रहा हूं, सुन्नत मेरी सुन्नत को छोड़ रहा हूं, यानी वो इरशादात मेरे जिसको सहाबा ने, मेरे महबूब साथियों ने अपनाया, इख्तियार किया, वो मैं छोड़े जा रहा हूं। और एक जगह पर फरमाया कि अहले बैत को मैं छोड़े जा रहा हूं। सुन्नत और अहले बैत आपने दोनों को एक जगह पर रखा, मालूम हुआ कि कभी इरशादे रसूल के खिलाफ नहीं जाएंगे। जो सुन्नत होगी, जो सुन्नत होगी उस पर कारबंद अहले बैत होंगे, और जो अहले बैत अमल पर हो गए
डाइंग होंगे वो सुन्नत होगा जरूर। इसीलिए हुजूर ने पूरे यकीन से कहा कि मेरे बाद में तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक कुरान और मेरे अहले बैत। जमाना जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा उम्मत के अंदर बेइंतहा इख्तिलाफात रूनुमा होंगे, ऐसे वक्त के अंदर हमें अहले बैत की सही तालीमात को अपनाना और अहले बैत कौन है ये समझना जरूरी है। अहले बैत से मुताल्लिक जैसा कि मैंने कहा अहले बैत और चंद गलत फहमियां। अहले बैत आप जानते हैं कि हम नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो नमाज के अंदर जो दुरूद शरीफ पढ़ना सिखाया उसके अंदर अहले बैत का तज़किरा, अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, आले मोहम्मद पर हम दुरूद सलाम भेज रहे हैं। कहे के लिए ये चीज को नमाज के अंदर लाजिम किया गया, नमाज के अंदर उसे लाया गया। आले रसूल को आदमी वो मुकाम दे जिस मुकाम के वो मुस्तहक है। गलत फहमी क्या है अहले बैत से मुतालिक। हमारे समाज के अंदर मुस्लिम समाज में सुन्नी जिसे कहा जाता है या ये कि और यहां पर अहले बैत का जब नाम लिया जाता है तो सिर्फ फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, हसन और हुसैन का तसव्वुर किया जाता है। इसके अलावा किसी और शख्सियत की तरफ हमारा जहन जाता नहीं है। ये हमारा जहन उस तरफ न जाना ये गलत फहमी है, ये दुश्मनान दीन और इस्लाम दुश्मन ताकतों की तरफ से ऐसा प्रोपगंडा या ऐसा इस सिलसिले में इतनी तशहीर की गई और इन्हीं चंद नामों का इतना तस्किरा किया गया कि उम्मत ये समझने लगी कि अहले बैत यही चंद हजरात है, यही चारों हजरात है। हालांकि ऐसी बात नहीं है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले बैत या अहले बैत का हम माना लफ्ज कुरान में 13 जगहों पर आया है लफ्ज अहले बैत और उससे हम माना लफ्ज यानी अहले बैत के मफहूम मीनिंग रखने वाले लफ्ज जुमला 13 जगहों पर कुरान में आया है। और उन 13 जगहों पर अहले बैत जब बोला गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को मुराद लिया गया। एक आयत मैंने पढ़ी وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 है। इस आयत में अल्लाह ने अहले बैत का तस्किरा किया, अहलल बैत, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज्स अहलल बैत। साफ तौर पर लफ्ज़ अहले बैत आया कुरान में। ये 33वीं आयत है। 32वीं आयत जरा ऊपर वाली आयत में अल्लाह ने फरमाया या निसा नबी लस्तुन्न कअहद मिनन निसा, ऐ नबी की औरतों यानी ऐ नबी की बीवियों तुम्हारा दर्जा आम औरतों में से किसी एक औरत जैसा नहीं है। अब देखिए ये अल्फाज हैं, यहां पर अहले बैत आया है और अहले बैत से हुजूर की बीवियां मुराद ली गई हैं। कुरान में और आगे आप बढ़ेंगे इसी सूरत के अंदर खास तौर से सूरह अहज़ाब के अंदर एक जगह पे अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन, ऐ नबी अपनी बीवियों से कह दीजिए, अपनी बीवियों से कह दीजिए, अपनी बेटियों से कह दीजिए कि अपना दुपट्टा अपने सीने पर डाले रहा करें। अब यहां पर देखिए हुजूर के बाहर हुजूर को हुक्म दिया जा रहा, किसको हुक्म दिया जा रहा, ऐ नबी की बीवियों, जमा सिंग्यूरल नहीं है बल्कि क्या है प्यूरल, जमा है, वाहिद नहीं है बल्कि क्या है जमा है।
अब अगर कोई ये कहे, एक तो कुरान में 13 जगहों पर जब अहले बैत आया है तो हुजूर की बीवियां मुराद ली गई हैं, तो अगर कोई आज शख्स या कोई जमात या कोई फिरका अगर ये कहता है कि हुजूर की बीवियां अहले बैत में शामिल नहीं हैं, तो कुरान की इन 13 आयतों की वो मुखालफत करता है। और अगर हम भी ये समझते हैं, इसी जो बात मशहूर की गई है उसके तनाजुर में, हम भी अगर ये समझते हैं कि अहले बैत सिर्फ हजरत फातिमा, हजरत अली, हसन, हुसैन ही हैं, बाकी कोई और नहीं है, तो हम भी इन 13 आयतों की बिल्कुल मुखालिफ जहन रखते हैं, जबकि इन 13 आयतों में अहले बैत से हुजूर की बीवियां मुराद ली गई हैं। इसी तरह से एक और गलत फहमी, हमारी हुजूर की बीवियां हमारी माएं हैं, और उन माओं से मुतालिक अगर ऐसी बात कही जाए जो नामुनासिब है, तो हमें चाहिए कि हम उसका दिफा करें और उसको अपने अहम कामों में से एक अहम काम समझें, मुनासिब मौके पर मुनासिब अंदाज में। तो एक और गलत फहमी है, ये कही जाती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी ज़ौजे मुतहरा तो सिर्फ एक ही है, ये कहा जाता है, और वो है हजरत खदीजा, बाकी आपकी बीवियों को आपकी बीवियां नहीं कहा जाता है, उसका इनकार किया जाता है। इसीलिए आप देखेंगे कि नाम अगर आ रहा है तो सिर्फ हजरत खदीजा का आ रहा है, जबकि कुरान में अभी जो मैंने आयतें पढ़ी, आयत नंबर 32, आयत नंबर 33, आयत नंबर 59-59 में अल्लाह फरमा रहे ऐ नबी की बीवियों, कुरान तो जमा है कह रहा है, यानी एक से जायद है बीवियां ये कह रहा है, और हम एक ही बीवी को बीवी आपकी बीवी मानते हैं, तो किस कदर ये बात अहकामात के कुरान की वाहियात के बात होगी। तो इसलिए हमें एक बात तो ये मानना है कि हुजूर के अहले बैत में हुजूर की तमाम बीवियां हैं, और दूसरी ये बात मानना है कि हुजूर की एक ही बीवी नहीं है बल्कि एक से जायद 11 या 13 आपकी बीवियां हैं, ये सारी हुजूर उम्मत की माएं हैं और अहले बैत में शामिल हैं, ये सारी अहले बैत में शामिल हैं। एक आम फहम अंदाज का इस्तदलाल आपके सामने मैं रखूं, एक आम फहम अंदाज का इस्तदलाल है, ये दलील है। अरबी जबान के अंदर अहलुल बैत जब कहा जाएगा तो घर वाले, फारसी में कहते हैं अहले खाना, घर वाले, उर्दू में बोलेंगे घर वाले, तो आप वही मुराद लेंगे घर वाले। अब जब हम कहा जाए अहले बैत अरबी में बोल लो या अहले खाना फारसी में कह लो या घर वाले बल्कि उर्दू में बोलो, हर सूरत में जब ये लफ्ज बोला जाएगा तो उससे मुराद जिस शख्स को मैंने आपको दावत दी, कहा कि भाई आपके अहले खाना की भी दावत है, तो क्या आप ये समझेंगे के आपके नवासे और नवासियों को, दामाद को दावत है और बीवी को दावत नहीं है, क्या आप ऐसा समझेंगे? नहीं समझेंगे, बल्कि पहले नंबर तो आप पर तो आपकी बीवियां ही होंगी दावत में शरीक। आपको अगर एक कार्ड आया शादी का, उसके अंदर लिखा है विद फैमिली आपको दावत है, विद फैमिली आप मधु हैं, तो क्या आपकी फैमिली में पहले आपकी बीवी नहीं आएगी? जाहिर है कुरान के लुगवी माना के हिसाब से और हमारे अपने आम फहम कॉमन समझ के सब कॉमन सेंस के अतबार से हम गौर करेंगे तो यही बात समझ में आएगी कि अहले बैत के अंदर पहले नंबर पर जिसके अहले बैत का तस्किरा किया जा रहा है उसकी बीवियां पहले नंबर पर आएगी। तो इस लिहाज से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में पहले नंबर पर बीवियां आपकी होंगी, हजरत खदीजतुल कुबरा हैं और जो दीगर आपकी बीवियां हुजूर की अहले बैत है, सारे अहले बैत में शामिल हैं और सारी उम्मत की क्या है, माएं हैं। अगर यह गलत फहमी हमारे जहन में बैठी है तो इसको हटाना चाहिए, दूर करना चाहिए। दूसरी बात, हुजूर के अहले बैत में, हुजूर के अहले बैत में हुजूर की बीवियों के बाद
इंसान के घर में जो है जब औलाद होती है तो उसके बेटे बेटियां भी होती हैं। तो अहले बैत के अंदर जब बीवी पहले नंबर पर है तो बीवी, उस बीवी से होने वाली औलाद वो अहले बैत में आएगी। तो इस लिहाज से हुजूर की तीनों बेटे जो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, हजरत इब्राहिम, ताहिर, तय्यिब, ये हुजूर के बेटों के नाम हैं। ये बेटे भी क्या होंगे, हुजूर के अहले बैत में शामिल होंगे। और फिर उसके बाद हुजूर की बेटियां हैं, हुजूर की चारों बेटियां हैं, हजरत जैनब, हजरत रुकैया, हजरत उम्म कुलसूम, हजरत फातिमा। ये चारों हुजूर की बेटियां अहले बैत हैं। अब आप देखें कि कुरान ने कहीं पर ये नहीं कहा, ऐ नबी अपनी आयत नंबर हजाब में आयत नंबर 59 के अंदर अल्लाह कह रहे हैं, ऐ नबी अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से जमा रहा है, सिंगुलरली नहीं प्लूरल है, अपनी बेटियों से कह दीजिए कि अपने दुपट्टे अपने सीने पर रखा करें। तो आप देखिए यहां पर जमा कुरान के अंदर लफ्ज आ रहा है, तो हम कैसे बोल सकते हैं कि हुजूर की बेटी तो बस एक फातिमा ही थी, बाकी कोई और हुजूर की बेटियां नहीं है, ये कहना किस कदर गलत हो। अगर कोई आदमी हमारी बेटी को बेटी कहे तो हमारे लिए ये, हमारी बेटी को अगर कोई आदमी बेटी आपकी बेटी नहीं कह दे तो आप कितना गुस्सा हो जाएंगे। लेकिन नबी की बेटियों को, तीन बेटियों के बारे में ये कहा जाए कि ये हुजूर की बेटियां नहीं है, ये अहले बैत में नहीं है, ये कहना कितनी गलत बात होगी। बोलने वालों ने इंतहाई बेबुनियाद अंदाज में ये कहा कि हुजूर की बेटी तो बस फातिमा है, बाकी बेटियां हुजूर की एक हजरत खदीजा की बहन है, उनका नाम है हजरत हाला। कहते कहने वालों ने बेबुनियाद तौर पर यह कहा कि ये हाला की बेटियां हैं, रुकैया, उम्मे कुलसुम और ज़ैनब। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकयात हदीस की किताबों के अंदर पड़े हैं कि हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा के बारे में, हजरत रुकैया उम्मे कुलसुम के बारे में हुजूर ने क्या क्या कहा। मुख्तसर तौर पर मैं बताऊं, हजरत ज़ैनब के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो है अफ़ज़लुल बनात, इसी तरीके से हजरत ज़ैनब का जब इंतकाल हुआ, आप जानते हैं कि आपकी इन दोनों बेटियों का निकाह, हजरत ज़ैनब और रुकैया का निकाह, हजरत रुकैया और उम्मे कुलसुम का निकाह पहले अबू लहब के दोनों बेटों से हुआ था। अबू लहब ने इस्लाम की बुनियाद पर उस रिश्तों को तोड़ दिया, तो फिर आपने उनका निकाह हजरत उस्मान से फरमाया। अब आप देखिए हुजूर की ये पहली बेटी हैं हजरत ज़ैनब, इनका निकाह हुआ हजरत अबुल आस इब्ने रबी, हजरत खदीजा की बहन के बेटे, हजरत अबुल आस इब्ने रबी, उनका मशहूर नाम कासिम भी है, हजरत कासिम अबुल आस इब्ने रबी, ये हुजूर के सबसे बड़े दामाद हैं। हुजूर की सबसे बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब के शौहर है। ये हजरत ज़ैनब हुजूर की जो बड़ी बेटी है ये भी अहले बैत है। अब आप देखिए हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाहु अन्हा के बारे में आपने ये बताया, और फिर मैं आगे आपको बताऊंगा कि हजरत ज़ैनब को औलाद थी और वो औलाद हजरत अली की, हजरत ज़ैनब की जो पहली बेटी है वो हजरत ज़ैनब की जो बेटी है वो हजरत अली की बीवी बनी हजरत फातिमा के बाद। आगे मैं आपको बताऊंगा बात, बेटियों का तस्किरा चल रहा है उसको मुकम्मल। हुजूर की जो दूसरी बेटी हजरत रुकैया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत रुकैया का निकाह हजरत उस्मान से फरमाया। जब जंगे बद्र हो रही थी तो हजरत रुकैया बीमार थी, अल्लाह के नबी ने फरमाया हजरत उस्मान से कि उस्मान तुम मेरी बेटी की तीमारदार में रहो, तुम जंग बदर में ना होते हुए भी तुम्हें जंगे बद्र शुरका में शुमार किया जाएगा। चुनांचे आपका सलाम जंग बद्र खत्म होने के बाद माल गनीमत में हजरत उस्मान का भी हिस्सा लगाया। अब फिर हजरत रुकैया का इंतकाल हो गया
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उस्मान बड़े मखमूम रहने लगे इस एतबार से कि हुजूर के दामाद होने का जो शर्फ अल्लाह ने दिया था वो शर्फ उनसे छिन गया। इस एतबार से मखमूम होने लगे तो हजरत जिब्रील हुजूर के पास पहुंचे और कहा कि आपकी बेटी उम्मे कुलसूम का निकाह अल्लाह ने आसमानों पर हजरत उस्मान से कर दिया। जब को हजरत जिब्राइल ने यह कहा तो आपने हजरत उस्मान को बुलाया और बुलाकर हजरत उम्मे कुलसूम का निकाह हजरत उस्मान से फरमाया। लेकिन अल्लाह का जो मंजूर था वो हुआ। एक वक्त आया कि हजरत उम्मे कुलसूम का जो हुजूर की बेटी है, तीसरी बेटी है जो अहले बैत में है वो थी, उनका इंतकाल हुआ तो हजरत उस्मान बहुत मखमूम रहे, बहुत रोने लगे और उस मौके पर अल्लाह के नबी ने फरमाया, उस्मान अगर अल्लाह मुझे 100 बेटियां देता और उनका इंतकाल होता तो मैं हर एक को तुम्हारे निकाह में देता। अंदाजा लगाइए हुजूर की ये बेटियां हजरत ज़ैनब, हजरत रुकैया, हजरत उम्मे कुलसूम, हजरत फातिमा, तो माशाल्लाह अहले बैत के एतबार से तस्किरा होता ही है, लेकिन इन तीनों हुजूर की बेटियों का भी इस्लाम के अंदर बेइंतहा हिस्सा है, बेइंतहा उनकी कुर्बानियां हैं। इससे बढ़कर और क्या कुर्बानी हो सकती कि हजरत उस्मान और हजरत उस्मान ने अपनी बीवी हजरत रुकैया को लेकर इस्लाम के लिए हिजरत करने की इच्छा हिजरत की। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो है हजरत इब्राहिम के बाद, हजरत लूत के बाद ये पहले मियां बीवी हैं, ये पहले मियां बीवी हैं जिन्होंने अपने ईमान को बचाने के लिए हिजरत किया है। हजरत रुकैया ने हिजरत की इस्लाम के लिए। और इसी तरीके से आप देखेंगे कि हजरत रुकैया के फजाइल, हजरत उम्मे कुलसूम के फजाइल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर जगह जगह आपने उसके उनके फजाइल बताए। हजरत ज़ैनब की फजीलत का अंदाजा आप लगाइए कि हजरत ज़ैनब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको कब्र में उतारा तो आप वहां पर जो है आपके आंसू बहने लगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर यह फरमाया कि ज़ैनब से मुझे बड़ा ताल्लुक था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब से मुतालिक बड़े फजाइल बयान फरमाए। तो मैं कहता हूँ कि हुजूर की ये चारों बेटियां हैं, ये हुजूर के अहले बैत हैं। अहले बैत जब बोला जाएगा तो इन चारों हुजूर की बेटियों को, हजरत फातिमा को तो माशाल्लाह हम सुनते हैं हजरत फातिमा का भी बड़ा मुकाम है। दीगर तीनों बेटियों का तस्किरा करने से ये मकसद नहीं है कि हजरत फातिमा के मुकाम और मर्तबे को कम किया जाए। हजरत फातिमा का मुकाम यह है कि आपने फरमाया खातून जन्नत है, सैयदतु निसाई अहलिल जन्ना, जन्नत की औरतों की सरदार है। आपने हजरत फातिमा के बारे में फरमाया कि ये मेरे दिल के टुकड़े हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मौके पर हजरत फातिमा को के बारे में बड़े बड़े अच्छी बातें, आपके मुतालिक बड़े फजाइल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिनाए। यह मौका नहीं है कि इनकी शख्सियतों के फजाइल को मैं आपके सामने रखूं। तो हुजूर की बेटे और बेटियां ये अहले बैत हैं, चारों बेटियां। एक दूसरी को अहले बैत में मानना और बाकी को आपकी अहले बैत में ना मानना ये कुरान के, सुन्नत के, अहादीस के खिलाफ है। कुरान ने साफ कहा कि हुजूर की बेटियों से कह दीजिए, जमा का लफ्ज आया कुरान के अंदर। इसी तरीके से हुजूर जब बेटे और बेटियां हुजूर की अहले बैत है, उसके बाद है आपके नवासे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे। यहां भी हुजूर के जो नवासे हैं, हम लोग आम तौर से मशहूर है कि हजरत हसन और हजरत हुसैन को ही हम हुजूर के नवासे मानते हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं है, हजरत हसन हुसैन के अलावा भी आपके और चार नवासे हैं और हजरत हसन को हम सबसे बड़े नवासे मानते हैं, सुनते हैं इस तरह। हालांकि हुजूर के सबसे बड़े नवासे हजरत हसन नहीं है, ये हुजूर के मंझले नवासे हैं। अब आपको मैं हुजूर के नवासों की तफसीलात बताऊं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े नवासे जो अहले बैत के अंदर शामिल हैं वो हैं हजरत अली इब्ने अबुल आस,
उनका नाम है हजरत अली इब्ने अबुल आस। एक अली तो वो है जो हुजूर के दामाद है, वो अली मुर्तजा है, अली इब्ने अबी तालिब है, और एक अली वो है जो हुजूर की बड़ी बेटी के बेटे हैं, जिनके वालिद हजरत कासिम इब्ने रबी अबुल आस। इनका ये हजरत अली का मैं तारुफ कराऊं आपको, ये हुजूर के सबसे बड़े नवासे हजरत हसन नहीं बल्कि ये हजरत अली हुजूर के सबसे बड़े नवासे। ये हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पर, बुखारी शरीफ के अंदर बड़ी तवील हदीस है जिसमें फतेह मक्का का तस्किरा है, फतेह मक्का के पूरे वाकयात का तस्किरा है, तो वहां पर हदीस नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना से मक्की की तरफ रवाना हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ से चिपका हुआ एक बच्चा था, तो तमाम सफर आपके साथ रहा, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह में पहुंचे तो आपने उस बच्चे को अपने कंधे पर बिठा लिया और आपने फरमाया, आपने ये कुरान की आयत पढ़ी, जा अल हक वज़हक अल बातिल, हक आया और बातिल गया। आपने जब ये आयत पढ़ी तो वो जो लड़का आपके कंधे पर बैठा हुआ था, आप ये आयत पढ़ते जाते थे और क्योंकि बुत ऊंचाई पर होते थे इसलिए आपने अपने उस नवासे हजरत अली को कंधे पर बिठाया और वो जो है बुतों को गिराते जाते थे। तो ये काबतुल्लाह के अंदर बुतों को गिराने वाली शख्सियत हुजूर के कंधे पर बैठी हुई जो हदीस के अंदर आई है, वो शख्सियत हुजूर के सबसे बड़े नवासे हजरत अली की है। ये हजरत अली रजी अल्लाह 14 साल या 18 साल की उम्र में वफात पा गए। ये हुजूर के सबसे बड़े नवासे हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक और नवासा हजरत जैनब के घर में, आपकी बड़ी बेटी हजरत जैनब को एक और लड़का हुआ। उस लड़का पैदा होते ही उसका इंतकाल हुआ, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा नवासा था, और उसके बाद हजरत हसन और हुसैन तवल्लुद हुए, और फिर हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु जिनका निकाह हजरत रुकैया से हुआ। हजरत रुकैया के यहां भी हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को दो लड़के जन्म लिए। पहले उनका नाम अब्दुल्ला इब्ने उस्मान था, वो 3 साल की उम्र में वफात पा गए, और एक और लड़का जो पैदा होते ही इंतकाल कर। इस तरह हुजूर के जुमला 6 नवासे हुए हैं। इन 6 नवासों को, हां यहां इतनी वजाहत जरूरी है कि हुजूर के जो 6 नवासे हैं उन 6 नवासों में आपकी नस्ल हजरत हसन और हुसैन से जुड़ी, लेकिन नवासे ये भी हैं, इन्हें भी याद रखना है और इनके भी फजाइल को जानना है, और आपके अहले बैत में जो जो शख्सियतें उन शख्सियतों को अहले बैत मानना हमारा ये ईमानी कुरानी हुक्म है, हमारा ईमानी फरीजा है। इस तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासियां हैं 4, 6 नवासे और 4 नवासियां। 4 नवासियां, एक तो हुजूर की जो 4 बेटियां थी जिनके नाम हजरत जैनब रुकैया उम्मे कुलसूम, बिल्कुल यही नाम हुजूर की नवासियों के भी थे जो हजरत फातिमा से मिला। अल्लाह हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने आपके घर में हजरत फातिमा से ये 3 लड़कियां तवल्लुद हुई। हजरत अली ने अपनी इन बेटियों के नाम अपनी बीवी की जो बहनें हैं यानी हजरत जैनब रुकैया उम्मे कुलसुम के नाम पर रखा। इस तरह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां और 6 नवासे हैं। एक जैनब, उनके बेटे अली, दूसरे पैदा हुए और उनका इंतकाल हो गया, तीसरे हजरत हसन और चौथे हजरत हुसैन, पांचवें हजरत उस्मान के यहां पैदा हुए हजरत अब्दुल्ला, और छठे हजरत अली के घर में हजरत फातिमा से पैदा हुए उनका नाम मुहसिन।
हजरत अली के जुमले चार औलाद हैं हजरत फातिमा से। पहली औलाद का नाम है जैनब, वही तरतीब पर जैनब, रुकैया, उम्मे कुलसुम और फिर मोहसिन। हजरत मोहसिन, हजरत हसन, हुसैन, मोहसिन, ये तीनों बेटे हैं हजरत अली के हजरत फातिमा से। हसन हुसैन तो से औलाद चली और उन्होंने निकाह किए, शादियां की, लेकिन हजरत मोहसिन बचपन में वफात पा गए। इस तरह हुजूर के छह नवासे और चार नवासियां होती हैं। इन चारों नवासियों और छह नवासों को अहले बैत में शामिल समझना ये हमारा ईमानी फरीजा है। एक और बात आपको मैं बताऊं कि हुजूर की तीन नवासियां, एक तो वो है हजरत अली, हजरत फातिमा से हुई जैनब, रुकैया, उम्मे कुलसुम, ये हुजूर की आखिरी तीन नवासियां। पहली नवासी कौन है हुजूर की सबसे बड़ी नवासी? हुजूर की सबसे बड़ी नवासी हुजूर की सबसे बड़ी बेटी हजरत जैनब की बेटी है, उनका नाम है उमामा। क्या नाम है उनका? उमामा। ये हुजूर की सबसे बड़ी नवासी है। इनका मकाम और मर्तबा यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस आए और आने के बाद एक कीमती हार आपके पास आया और आने के बाद आपने फरमाया कि कल ये हार मैं उसे पहनाऊंगा जो मुझे सबसे ज्यादा महबूब होगा। हजरत आयशा ने लगे कि शायद हुजूर कल मुझे पहनाए, हजरत फातिमा ने शायद कल हुजूर मुझे पहनाए, हर एक, लेकिन हुजूर ने उस मौके पर हजरत उमामा को बुलाया, आपकी जो सबसे बड़ी नवासी उमामा, उनको ये हार पहनाया। इसी तरीके से हजरत उमामा रजी अल्लाह अन्हु का दूसरा जो मर्तबा है आप उस अंदाजा लगाइए कि हजरत फातिमा का इंतकाल हुआ, हजरत फातिमा पर अपनी वफात के आसार जाहिर हुए, हजरत अली रोने लगे और हजरत अली महूम रहे, हजरत फातिमा ने उसे समझा, ये समझकर खुद हजरत फातिमा ने हजरत अली से कहा कि मैं तो दुनिया से रुखसत हो रही हूं, तुम रो रहे हो, हजरत अली से कहा तो हजरत अली ने कहा कि एक तो हुजूर की दामादी का शर्फ मुझसे छिन रहा है और दूसरे तुम जैसी बीवी मुझे फिर कहां मिले। तो हजरत फातिमा ने कहा कि मुझ जैसी बीवी मैं की निशानदेही में तुमसे करूं जिनसे तुम मेरे बात निकाह करना। हजरत फातिमा ने कहा वो मेरी भांजी यानी मेरी बड़ी बहन की लड़की उमामा है। हजरत फातिमा के मशवरे के मुताबिक हजरत अली ने हजरत फातिमा के इंतकाल के बाद हजरत उमामा से निकाह किया। ये हजरत उमामा हुजूर की बड़ी नवासी, इन्हीं हजरत उमामा ये हुजूर की क्या है बड़ी नवासी हैं, हजरत अली की दूसरी बीवी हैं, हजरत फातिमा पहली बीवी है और हजरत उमामा हजरत अली की क्या है दूसरी बीवी है। अब आप ये समझें कि हजरत अली हजरत फातिमा की बड़ी बहन हजरत जैनब है, तो हजरत जैनब हुजूर हजरत अली की बड़ी साली हुई जब हजरत फातिमा निकाह में थी। जब हजरत फातिमा दुनिया से चली गई तो जैनब की बेटी उमामा हजरत अली के निकाह में आई, तो हजरत जैनब क्या हुई? हजरत अली की सास हुई। और सास क्या होती है? मां के दर्जे में होती है। सास मां के दर्जे में होती है। अब आप ये बताएं कि हुजूर की बेटी को तो बेटी मानना और हुजूर की जो बेटी हजरत अली की सास बनती है मां के दर्जे में बनती है उसको ना मानना, ये किस कदर जुल्म की बात है, ये किस कदर नाइंसाफी की बात है। इसलिए हमें अहले बैत से मुतालिक ये सारी तफसीलात, ये जो चंद गलत फहमियां हमारे समाज के अंदर लाई गई हैं, हमें इससे चौकन्ना रहने की जरूरत है। इसी तरह से अहले बैत से मुतालिक जो बात गलत फहमियों से मुतालिक आपके सामने लानी थी वो आ चुकी है। एक और बात मैं किसी और मौके पर उसको तफसील से आपको बताऊं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जाननिसार सहाबा है उन जाननिसार सहाबा में सबसे ज्यादा जाननिसार सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। आपका मुकाम और मर्तबा नबियों के बाद सबसे बड़ा मुकाम और मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक का है। सारी उम्मत के अंदर सबसे बड़ा दर्जा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का है।
और फिर उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का। जब हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का हजरत अली के घराने से कैसा ताल्लुक था, किस कदर उनका मजबूत ताल्लुक था आपस में, यह भी एक उन्वान है जो मुस्बत अंदाज में हम आपके सामने किसी और मौके पर रखेंगे। जैसे उसके अंदर यह बात है कि हजरत फातिमा का जब निकाह हुआ तो उनके गवाह हजरत अबू बकर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु। हजरत अली का निकाह का मौका है, हजरत अली को हुजूर ने कहा पूछा कि तुम्हारे पास महर देने को कुछ है, तो हजरत अली ने कहा कि या अल्लाह मेरे पास एक जीरा है, तो हुजूर ने फरमाया जीरा ले जाओ और बाजार में इसे फरोख्त करो और इस जो ये रकम आए उस रकम से कुछ रकम महर में अदा करो और कुछ रकम से अपने घर का सामान तैयार करो। हजरत अली बाजार में उस जीरा को बेचने के लिए निकलते हैं, हजरत उस्मान से सामना हुआ, हजरत उस्मान ने पूछा किस मार्केट की तरफ बाजार में किस सिलसिले में आए हैं आप, तो हजरत अली ने अपना इरादा बताया, तो हजरत उस्मान ने कहा कि लाइए जीरा मैं लेता हूँ, मैं खरीदता हूँ आपसे, कितना आप दाम लगाते हैं। हजरत अली ने जो दाम लगाया उसी दाम पर हजरत उस्मान ने उसे खरीद लिया और वो दाम उसी वक्त नकद हजरत अली के हवाले कर दिया और उसके बाद फिर उसी जीरा को हजरत अली के को वापस कर दिया और कहा कि जीरा आपको हदिया है। हजरत अली ने कहा ये कैसे, तो कहा कि नबी के घर नबी की बेटी का निकाह और उस्मान का माल ना लगे कैसे हो सकता। ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु का हजरत अली से हजरत फातिमा से ताल्लुक है। आप जानते हैं कि हजरत हसन और हुसैन को जब पैदा हुए तो उनको पैदा होते वक्त में जो जच्चा होती हैं जच्चा के करीब होना और पैदाइश में मदद करना ये सारे उमूर हजरत अबू बकर की बीवी हजरत अबू बकर की बीवी ने अंजाम दी। हजरत उमर रुमान है, इसके अलावा और भी हजरत अबू बकर की बेटियां हैं बीवियां हैं, दूसरी बीवियों ने अंजाम दिया। इसी तरीके से हजरत हसन हुसैन को जब पैदा होने के बाद सर के बाल निकालने वाले हजरत अबू बकर की अहलिया मोहतरमा है। मैं उस सिलसिले में नामों के साथ किसी और मौके पर तफसील से आपके सामने मैं लाऊं आगे इंशाल्लाह। हजरत फातिमा का इंतकाल हुआ तो गुस्ल देने वाली जो खातून है वह हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की अहलिया मोहतरमा है और रिवायतों में ये भी आता है कि जब हजरत अली ने फातिमा का जनाजा लेकर मस्जिद में पहुंचे आप तो नमाज जनाजा पढ़ाने का मामला आया तो हजरत अली ने अबू बकर से कहा कि आप पढ़ाएं। हजरत अबू बकर ने कहा कि आप पढ़ाएं, ये आपकी बीवी हैं, आप शौहर हैं, आप पढ़ाएं। तो हजरत अली ने पलट कर ये कहा कि मैंने अपने इन कानों से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जिस जमात के अंदर अबू बकर मौजूद हो और कोई दूसरा इमाम बने अल्लाह को वो इमामत पसंद नहीं है, मैं कैसे कर सकता हूँ। चुनाचे हजरत अली के इसरार पर हजरत अबू बकर आगे बढ़े और हजरत फातिमा का नमाज जनाजा हजरत अबू बकर ने पढ़ा, एक रिवायत भी। तो मेरे भाइयों हमें और आपको चाहिए कि अहले बैत से मुतालिक मुस्बत अंदाज में जो हमें ठोस मालूमात होनी चाहिए तौर पर, जैसा कि मैंने कहा कि हुजूर की 11 या 13 ये बीवियां हुजूर की अहले बैत हैं, हम इन्हें अहले बैत में शामिल समझें जो हमारी माएं हैं। हुजूर के तीनों बेटे हैं, चारों बेटियां हैं, ये सारी हुजूर के अहले बैत में, एक ही बेटी नहीं है। इसी तरीके से हुजूर के 6 नवासे हसन हुसैन ही नहीं बल्कि हजरत अली हसन हुसैन मोहसिन ये 4 नाम तो आते हैं, बाकी के नाम चूंकि पैदा होते ही इंतकाल कर गए इसलिए उनके नाम नहीं है 6 नवासे। और हुजूर की 4 नवासियां हैं, पहली नवासी हजरत उमामा है और दूसरी नवासी हजरत जैनब रुकैया उम्मे कुलसूम है। इस तरह से इस हुजूर की पूरी 4 नवासियां होती हैं। अल्लाह से दुआ है हमें दीन की सही समझ नसीब फरमाए और हुजूर के अहले बैत से मुतालिक कुरान में और अहादीस में जो तफसीलात आई हैं उन तफसीलात को सुनने का अल्लाह हमें मौका अता फरमाए। आखिर दावना अलहम्दुलिल्लाह।